Good morning students. I am Mrs. Poonam from Sardar Patel Public School Katrathal, subject English है ना. Today's our topic is sound of CK and NG. CK के and NG के साउंड वर्ड्स देखेंगे हम लोग. पहले साउंड ऑफ CK देखते हैं. फर्स्ट है COCK कॉक. कॉक मीन्स क्या होता है? मुर्गा. आपकी बुक में दिया हुआ पिक्चर देखो, कॉक मीन्स मुर्गा. नेक्स्ट है CLOCK क्लॉक. क्लॉक मीन्स घड़ी. LOCK लॉक. लॉक मीन्स होता है ताला, है ना, हम लोग डोर पे लगाते हैं ताला. तो कॉक, क्लॉक एंड लॉक सब में देखो CK की साउंड आई है ना. कॉक मीन्स मुर्गा, क्लॉक मीन्स घड़ी एंड लॉक मीन्स ताला. अब साउंड ऑफ CK के कुछ वर्ड्स देख लेते हैं हम लोग. देखो BRICK ब्रिक, FROCK फ्रॉक, LACK लैक, DUCK डक, STICK स्टिक, है ना. तो ब्रिक मीन्स बच्चों होता है ईंट. फ्रॉक, फ्रॉक मीन्स गर्ल्स फ्रॉक पहनती है ना, वो वाली फ्रॉक. लैक मीन्स झील. डक मीन्स बतख एंड स्टिक मीन्स छड़ी, है ना. तो ये हो गया साउंड ऑफ CK. इसमें देखो CK कै की ध्वनि आती है ना. अब देखेंगे साउंड ऑफ NG. फर्स्ट है KING किंग, है ना. NG इसमें अंग की ध्वनि आती है. कौन सी? अंग. किंग, है ना. किंग मीन्स राजा. SING सिंग. सिंग मीन्स गाना गाते हैं, गाना. ये देखो ये गर्ल सिंग कर रही है, गाना गा रही है ना. नेक्स्ट है RING रिंग. रिंग मीन्स अंगूठी होती है. क्या है? रिंग मीन्स अंगूठी. अब इसके कुछ वर्ड्स देख लेते हैं. DUNG डंग. क्या होगा? डंग. HUNG हंग. देखो NG अंग की ध्वनि आ रही है इसमें. थर्ड है WING विंग, BRING ब्रिंग, THING थिंग, है ना. एक बार और रीड कर लेते हैं. डंग, डंग मीन्स गोबर. हंग, हंग मीन्स लटकाना, है ना. विंग, विंग मीन्स होता है पंख. बच्चों क्या होता है? पंख. ब्रिंग, ब्रिंग यानी लाना. और लास्ट है थिंग. थिंग मीन्स चीज़ें, है ना. तो बच्चों आज क्या पढ़ा हमने? साउंड ऑफ CK एंड NG. इसकी वर्कशीट में आपको सेंड कर दूंगी.